अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारे पास किंग पार्क में न्यू मॉडल में चेंसा आया हुआ है और ये 5800 मॉडल है और येलो कलर में है। जो पहले किंग पार्क के चेंसे आते हैं वो रेड एंड ब्लैक में होते हैं ये न्यू मॉडल है। और यहाँ पे भी किंग पार्क की ब्रांडिंग में भी है जिस तरह दूसरे चेंसे में आती है, यहाँ पे भी है, ब्लेड के ऊपर भी है, क्वालिटी वाइज भी है अच्छा है। तो ये इससे पहले पाकिस्तान में अभी तक नहीं आई, ये फर्स्ट टाइम हमारे पास आई है। जिस भाई को चाहिए हो वो हमसे रब्ता करें और ये चेक करें। ये 58 सीसी है, 5800 मॉडल है।